गया मंदिर, इसी में दर्शन करना है। चलो अंदर चलो। भाई नींद आ रहा था, 2 बार हम सो के चलाए हैं, रात को पता भी नहीं चला कि भैया सो गए। वाह वाह वाह, दिस इज बिहार। गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज है थर्सडे और चल रहे हैं हम लोग एक लॉन्ग ट्रिप पे, जो कि है बोध गया में। आई थिंक बोध गया में ही है ना। हाँ, एक मंदिर जा रहे हैं। भैया वही पीछे से आएंगे, ऐसे लोग वहीं से आएंगे। मेरे को छोड़ने कौन आया ये नहीं दिखा सकते हैं, क्योंकि वो बंदा का बाल वाल पूरा एकदम उलझा हुआ, उसको उठा के तुरंत ले आए थे। बोले थे चल भाई बस छोड़ दे मेरे को, क्योंकि यहाँ से काफ़ी अंदर जाना पड़ता है, तो भैया को आने में दिक्कत होगा, इसलिए मैंने बोला कि मैं ही आ जाता हूँ। ठीक है, भैया आते तो दिखाता हूँ। ये भैया आ गए, देखो भैया आ गए। गुड मॉर्निंग भैया। ये देखो उसकी लाइट जल रही है। हाँ, वो वाला रील के कारण। और वो पुलिस वाला 400 पहुंच गया। भाई नींद आ रहा था, 2 बार हम सो के चलाए हैं, रात को पता भी नहीं चला कि भैया सो गए हैं। बहुत दुख क्या बोलता है, 143 गियर में चल रहा है, कुछ पच नहीं रहा है, तो हमारे भाई सो के चल रहा था वो गाड़ी। ये देखो भैया को नींद आ रहा था तो पानी पी रहे हैं, और उसमें भी वो इतना रेश। ये है अपना मार्ट हजारीबाग पहुँचे। अभी ऐसे सीधे जाना, वो पहाड़ पार करते हुए सिंघानी चौक। हाँ, सिंघानी चौक, गोल मार 4 लाइन। चलो ठीक है। Cause so many time passed by, don't know why I'm losing my mind. Ego was so strong inside. At this point I just live the lie, I just live the lie. I wish I could tell you why, I wish I could feel you again, but I know it's too late and I know you're away. There's no chance to apologize, nah nah nah. It's a goodbye, just a goodbye, forever and ever, you'll never come back. Just a goodbye, forever goodbye. I sit in my ride, think about you. Drive through the night, I got nothing to lose. Strobe city lights, they can tell me the truth. Tell me what I should do, I got nothing to lose. I got nothing to lose, think about you. Drive through the night, I got nothing to lose. Strobe city lights, they can tell me the truth. Tell me what I should do, I got nothing to lose. I sit in my so many time passed by. I saw you last time. This is my last ride. I wish we're gonna see us on the other side. This is my last ride. On the other side. It's a goodbye, just a goodbye, forever and ever, you'll never come back. Just a goodbye, forever goodbye. हम लोग रुके हुए हैं गया से, मतलब 6 लेन छोड़ के जो गया जाते हैं इस रोड से, वहाँ पे रुके हुए, थोड़ा पानी वानी पिया जाए, इसके बाद आगे चलते हैं। इतना धूल है भाई, इतना धूल तो मेरा फ़ोन पे चिपक गया है। पुलिस वाले लोग आ रहे हैं, पर पुलिस में मतलब नहीं कि जाम हटेगा कि नहीं हटेगा, क्या होगा। एक तो गर्मी, ऊपर से ये आफत वाह वाह वाह, दिस इज़ बिहार, दिस इज़ टोटली बिहार। हम लोग हैं अभी पूरे बिहार में। चलो भाई मज़े करो। ये अपनी बाइक हो गई है पार्किंग, और
गलत जगह थी ये, गलत चीज़ भी है, गलत जगह थी। ये रहा मंदिर, इसी में दर्शन करना है। चलो अंदर चलो।